इसमें न ड्राइवर है न ट्रैक्टर में कोई एक्सीलेटर दिया हुआ है, जीरो एक्सीलेटर है। ये हमारा भी चलेगा। तो ये ट्रैक्टर का ताकत आप लोग देख सकते हैं कि जीरो एक्सीलेटर, ड्राइवर की जरूरत नहीं है। ट्रैक्टर खुद रोटावेटर 6 फीट का लेके चल रहा है। और आप लोग को अगर किसी को कोई किसी भी बात की कंफ्यूजन हो, आप खुद देख सकते हैं कि इसको कहते हैं जीरो एक्सीलरेशन पावर। मतलब ट्रैक्टर जितने में स्टार्ट हो सकता है उतने में ही ये काम करते हुए देखिए कैसे